हेलो दोस्तों, आप सबको मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। तो मैं आज आपको बताऊंगा स्कैमी वॉइस का जो साउंड प्रॉब्लम होता है। साउंड प्रॉब्लम मतलब इससे अलार्म लगाने से अलार्म नहीं बजता है। वैसे नॉर्मली हम मोबाइल पर अलार्म लगाते हैं, पर हम कहीं बाहर जाते हैं और मोबाइल, हम स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूँ जो मोबाइल यूज़ नहीं करते उनको लिए। तो इसे कैसे ठीक करना है आज मैं आपको बताऊँगा। तो इसका साउंड प्रॉब्लम मतलब अलार्म नहीं बजता, और यहाँ पर दबाने से देखिए यहाँ पर आवाज़ नहीं आ रही है। पहले जो थी ये आवाज़ आ रही थी, पर ये बिगड़ गई है, तो इसे मैं ठीक करूँगा। आप तो चलते हैं वीडियो पर। तो दोस्तों, इसे ठीक करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी ऐसे एक टूल बॉक्स की। आप देख सकते हैं इसमें हर तरह के पिन मौजूद है, छोटे से लेकर बड़े तक। अगर इसे आप ख़रीदना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, इसे आप जाकर ख़रीद सकते हैं। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले हम इसकी जो साइड की जो ये पत्ती है इसे खोलेंगे। पहले इसे खोलने के लिए आपको ज़रूरत होगी इस साइज़ की पिन की। नॉर्मली हमें करना ये होता है कि इसे यहाँ पर ऐसे फिक्स कर देना होता है। यहाँ पर चुंबक लगा हुआ रहता है, तो हम इसे निकालने के लिए बहुत आसान तरीका है। इसे बस यहाँ से इसे निकाल देना होता है, चारों साइड में इसे निकाल देना होता है। तो दोस्तों, हमने निकाल लिया चारों साइड का। तो हम इसे ऐसे निकालेंगे अभी। अब इसे कर देते हैं साइड और इसे कर देते हैं साइड। अभी हम इन छोटे छोटे नट्स को खोलेंगे। इसे ऐसे खोलेंगे। इसके लिए हमें चाहिए ये वाला चाहिए होगा। आप इसे देख सकते हैं, ये वाला। और इसे हम यहाँ पर फिक्स करेंगे। फिक्स करने के बाद इसे अभी हमें सिंपली खोलना है। ओके, जो चारों नट्स को खोलने के बाद आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। मैंने इसे पहले खोला था, तो ये ऐसा है। आपको अंदर ये वाला एक दिखेगा, मैं दिखा रहा हूँ। अंदर आपको एक ऐसा दिखाई देगा। देखिए ये क्या होता है कि ये देखिए यहाँ पर एक स्प्रिंग है। देखिए ये स्प्रिंग जो है लगता है वो थोड़ी टूट चुकी है। तो हम यहाँ पर देखिए ये वाला और ये वाला जब यहाँ से ऐसे जुड़ेंगे तभी यहाँ पर आवाज़ आएगी। देखते हैं ट्राई करके। तो दोस्तों, ये नहीं आ रही है आवाज़, इसे थोड़ा ठीक करना पड़ेगा। तो दोस्तों, हमें इसे सिंपली ऐसे लगा देना है। देखिए, और अभी सुना जा रहा होगा आपको आवाज़। इसे ठीक से लगाने पर देखिए आवाज़ आ गई। और अब आपकी घड़ी जो वॉच है इसे आप कर सकते हैं। इसे आप ठीक से फिक्स से रखने के लिए यहाँ पर सेलो टेप मार दीजिए। मैं भी वही करने वाला हूँ। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ठीक से सेलो टेप मार दिया है। और आप देखिए
ये अच्छे से आवाज़ आ रही है, अलार्म भी आपकी बजेगी। जो आप जैसे यहाँ पर जो बाहर थोड़ी सी निकली हुई है, इसे आप बारीकी से काट दें और ढक्कन को लगा दें। तो मैं अभी वही कर दूँ। तो अभी सारे नट फिक्स हो चुके हैं और आपकी घड़ी भी ठीक हो चुकी है। साउंड प्रॉब्लम इसे हमें यहाँ से ठीक से बस लगाना है। इसे हमने लगा दिया तो आपकी वॉच अभी तैयार है। देखिए वर्किंग कंडीशन बहुत अच्छी चल रही है। तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना, ताकि मैं जब भी नए अपडेट्स छोड़ूं तो आपको मिल जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। धन्यवाद।